ओके फ्रेंड्स, तो आज हम देखने वाले हैं सुप्रीम फायर्स के 3 इंच के स्काई शॉट जिसका नाम है नायग्रा गोल्डन। इसके एक बॉक्स में एक पीस आता है, तो चलिए इनका टेस्टिंग वीडियो देखते हैं। जैसा कि आपने देखा, ये स्काई शॉट तो काफी अच्छा निकला। इनके जैसे वीडियोस के लिए मेरे चैनल पे बने रहिएगा। धन्यवाद।